जी अस्सलाम वालेकुम। ये वेट्स को हम एक्वा में कन्वर्ट कर देते। आज माशाल्लाह से सलफ मारने लगे हैं। ये भी आपके सामने स्टार्ट करेंगे इसे। माशाल्लाह ये स्टार्ट हो गई है। अभी ये स्टार्ट स्कैनर वगैरह लगा के एरर वगैरह रिमूव होंगे इसके। उसके बाद फिर नेक्स्ट फिटिंग वगैरह इसकी। अभी ये सिर्फ टेस्टिंग के लिए जो है वो